जिनको हिचकी होती है, कई बार ऐसी हिचकी आती रहती है, किसी भी दवाई से बंद नहीं होती है। उस हिचकी को भी ठीक करने के लिए इस भुट्टे की जो ये कुकड़ी के जो अंदर का जो ये डंठल है उसको जला करके राख बना करके यदि उस राख को यदि आप 1-1 या 2-2, 3-3 ग्राम शहद से चटा देते हैं तो हिचकी के लिए भी, खांसी के लिए भी बहुत ही कारगर है। ज़्यादा खांसी हो, ज़्यादा श्वास में परेशानी हो तो थोड़ा सा आप अदरक का रस और मिला दें, शहद, अदरक का रस और इसके 2-3 ग्राम की राख, तो निश्चित रूप से आपको मिलेगा पूरा लाभ। फिर हम आएंगे और ढेर सारी जानकारी के साथ आपके बीच। ओम।